बदलते मौसम में अक्सर हम बीमार पड़ जाते हैं। हमें खांसी, जुकाम या छाती में बलगम जैसी जमने की समस्या हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को यह समस्या हो जाए तो उसका पीछा यह नहीं छोड़ती है। ऐसे में हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होना सबसे बड़ी वजह है। जब हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो जाता है तो जुकाम, खांसी, सर्दी, गले की खराश, मांसपेशियों में दर्द जैसी समस्या होती है। ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए अक्सर हम दवाइयां लेते हैं और जो कि हमारे शरीर के लिए काफी ज्यादा हानिकारक है। यदि आप इन समस्याओं से राहत पाना चाहते हैं तो उसके लिए बार बार एंटीबायोटिक दवा खाने की जरूरत नहीं, क्योंकि यह दवाइयां आपके भीतरी अंगों को नुकसान पहुंचाती हैं। इसीलिए आपको आयुर्वेदिक घरेलू उपचार की आवश्यकता है जो संक्रमण से आपको बचाता है और शरीर के किसी भी अंग को नुकसान नहीं पहुंचाता। आज की इस खास वीडियो में हम आपको एक काढ़ा बताने वाले हैं। इस काढ़े से इन तमाम समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। यह काढ़ा आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और होने वाले संक्रमण से बचाता है। इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए? आपको चाहिए अदरक, शहद, तुलसी और साथ ही साथ आप चाहें तो अजवाइन भी ले सकते हैं। दोस्तों, पहला तरीका ये है कि आप काली मिर्च, तुलसी के पत्ते और अदरक को एक साथ पीस लें और उन्हें पानी में उबाल लें। आप चाहे तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं और ये काढ़ा सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दूसरा खास तरीका है, आप आधा चम्मच दालचीनी पाउडर 1 कप पानी में उबाल लें और 1 चम्मच शहद मिलाकर उसका सेवन करें। दोस्तों, ये दोनों तरीके आपके लिए बेहतर रहेंगे। अगर आपको हमारी ये खास जानकारी या वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। धन्यवाद।